सो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल टैक विद बीके। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लिक जो साउंड इफेक्ट होता है क्लिक का, वो कैसे अपने वीडियो में ऐड करें, जिसकी वजह से आपका वीडियो जो होगा एकदम अट्रैक्टिव दिखेगा, मतलब सुनने में भी अच्छा लगेगा। जैसे कि मान लीजिए कोई भी पीएनजी मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, सिंपली ऐड हो गया तो आपको इसमें मज़ा नहीं आ रहा होगा, लेकिन अब मैं इसको ऐड कर रहा हूँ तो मतलब म्यूजिक के साथ, क्लिक म्यूजिक के साथ ऐड कर रहा हूँ तो आपको सुनने में अच्छा लग रहा होगा, देखने में भी अच्छा लग रहा होगा। तो अगर आप इस प्रकार से अपने वीडियो को एडिट करते हैं तो आपका मतलब पब्लिक जो होगा, देखने वाला होगा, उसको भी अच्छा लगेगा। तो वो मैं बताऊंगा कि आपको कैसे करना है, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं हमारा चैनल टैक विद बीके। मेरे चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। तो चलते हैं हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। देन आपको इसमें कोई भी एक वीडियो को ले लेना है। वीडियो लेने के बाद से आपको यहाँ पे कोई भी एक पीएनजी ऐड करना चाहते हैं और उस पीएनजी में आपको मतलब क्लिक वाला साउंड इफेक्ट को ऐड करना चाहते हैं तो वो कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले उस पीएनजी को ऐड कर लेना है। जैसे कि मैं अपने पीएनजी को इस पर ऐड कर लेता हूँ। कोई जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने कोई भी मतलब एक पीएनजी ले लिया हूँ। यहाँ पे अपना झंडा है, मैं इसका एक पीएनजी ले लिया हूँ, इसको मैं ऐड करना चाहता हूँ। तो इस पीएनजी के साथ साथ एक मतलब क्लिक वाला साउंड इफेक्ट अगर ऐड कर देते हैं तो उसमें मतलब एक अलग ही मतलब मज़ा आता है देखने में। ठीक है, जैसे कि अगर इसको सिंपली मैं यहाँ पे प्ले करता हूँ, सिंपली अगर यहाँ पे प्ले करता हूँ तो मतलब ये अच्छा नहीं लग रहा है, एक मतलब बोरिंग टाइप का दिख रहा है। तो यहाँ पे उस साउंड इफेक्ट को कैसे ऐड करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या करना है, सबसे पहले ऑडियो पे क्लिक करना है। ऑडियो पे क्लिक करके SFX में जाना है और उसके बाद से मैं यहाँ पे डाउनलोड करके रखा हूँ। पहले से ही बहुत सारे क्लिक साउंड इफेक्ट में डाउनलोड करके रखा हूँ। आपको अगर नहीं डाउनलोड करने आता तो कहिएगा तो मैं इस पर वीडियो बना दूंगा। यहाँ पे गेट मोर पे क्लिक करके और साउंड इफेक्ट को ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे मैं क्लिक साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके रखा हूँ। इसमें से कोई भी एक साउंड इफेक्ट को मैं ऐड कर लेता हूँ। ठीक है, ऐड करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे एक बात को आपका ध्यान रखना है। सबसे पहले इसके साउंड को पूरा फुल कर देना है। यहाँ पे मिक्सर पे क्लिक करके पूरा इसको मतलब इसके साउंड को पूरा फुल कर देना है। ठीक है, इसके फुल करने के बाद से यहाँ पे देखना है कि ये वाला जो लेयर है, जो अपने तिरंगा का मतलब पीएनजी को ऐड किया है, ये वाला लेयर अगर जहाँ से शुरू हो रहा है, जहाँ से मतलब लेयर स्टार्ट हो रहा है, वहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मतलब इस साउंड का आवाज़ यहाँ से स्टार्ट हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लाना है। ठीक है, देख सकते हैं कुछ ऐसे आपको एडजस्ट कर लेना है। ऐसे एडजस्ट करने के बाद से दोस्तों अब देखिए इसका मतलब प्ले करके आपको दिखाता हूँ। सो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू। मतलब जैसे ही वो तिरंगा का पीएनजी आ रहा है वैसे ही यहाँ पर ये मतलब बज रहा है, यहाँ पर आवाज़ कर रहा है। ठीक है, तो ये देखने में कुछ अलग ही लग रहा है। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे कि कैसे मतलब क्लिक साउंड को पीएनजी के साथ या फिर टेक्स्ट के साथ ऐड करते हैं। टेक्स्ट के साथ भी सेम यही प्रोसेस है, आपको ऐसे ही कर लेना है। तो आई होप कि वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।